बच्चों, आज हमारे इन गाड़ियों में से 3 गाड़ियां गायब होने वाली हैं। 2 तो ये ऑटो है और ये मिनी टैंकर है। बच्चों, आज हमें बहुत बड़ा दुख हो रहा है क्योंकि हमारी सबसे फेवरेट गाड़ियां थी। ये टैंकर तो हमें तेल ले जाने में काम आता था और इन ऑटो से हमने ये इतनी सारी गाड़ियां खरीदी थी। अब बताओ, इनको बेचे या ना बेचे, लेकिन बात हो चुकी है तो इनको ले जाना पड़ेगा बेचने के लिए। चिंटू भैया ने इनको मंगाया है। चिंटू भैया ने पेमेंट भी कर दिया है इनका। चलो बच्चों, इनको रखते हैं ट्रक में और फिर चलते हैं। तो बच्चों, हमने इनको रख लिया है और अब चलते हैं। अरे अरे बच्चों, अरे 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 बच्चों, अरे यार, ये हमारा ट्रक तो पलट गया इस ट्रक की वजह से। अरे यार, अब मैं क्या करूं? अरे अब चिंटू भैया का सामान का नुकसान भी हो गया होगा। अरे चलो, इसको जल्दी से जेसीबी मंगा कर इसको देखते हैं। अरे यार, जेसीबी लाएगा तो कौन? मैं घर से लेके मुझे खुद को ही लेके आनी पड़ेगी। चलो मैं जेसीबी लेके आता हूँ। बच्चों, हम फिर से घर के पास पहुँच चुके हैं और हमारी जेसीबी देखो, बड़ी सारी, कितनी बड़ी जेसीबी खड़ी हुई है। चलो इसको लेके जाते हैं। बहुत बड़े मोटे मोटे टायर है। चलो हम तो बच्चों, मैं जेसीबी लेकर आकर पहुंच चुका हूं और अब इसको सीधा करते हैं पहले ट्रक को। और फिर ये ट्रक किसका है वैसे? इसका ये पता ही नहीं चला अभी तक। अरे भैया, यहाँ पे आसपास कोई है क्या? अरे यार, कोई नहीं बोल रहा यार। यहाँ तो जानवर जानवर जंगल और है यार, मुझे डर और लग रहा है। चलो जल्दी से इसको सीधा करते हैं और फिर चलते हैं। अरे भैया, ये तो सीधा नहीं हो रहा यार यहाँ से तो। लगता है मुझे पहले इस ट्रक को सीधा करना पड़ेगा, फिर ये मेरा ट्रक सीधा होगा, वरना ये सीधा नहीं होगा। चलो इसको सीधा करते हैं। बच्चों, मैंने इसको लगा लिया, अब इसको सीधा करता हूँ। बच्चों, ये तो सीधा होगा फाइनली। अब हमारा ट्रक को सीधा करते हैं। पहले इसको मैं आगे कर लेता हूँ। चलो मैं अब इसको सीधा करता हूँ। तो हमने हमारे जेसीबी की मदद से हमारे ट्रक को भी खड़ा कर लिया है। चलो अब इसको लेके चलते हैं। अरे लो भैया, हम पहुंच गए हमारे घर, तुम्हारे घर पर। अब इन ऑटो को जल्दी से उतार लो और फिर हमें पेमेंट तो कर दिया था, हम जाते हैं फिर घर पे इनको उतार के। अरे भैया यार, तुमने मेरे ट्रक को सीधा किया था, आप कहाँ चले गए थे इतने जल्दी? अरे भाई, हम तो कहीं नहीं गए थे, हम तो ऑटो को, हम इस ट्रक को सीधा करते हैं, हम तो हमारे ट्रक को लेकर आ गए थे। अच्छा, तो सीधा लेकर आ गए थे क्या? इसलिए भैया इनको जल्दी से उतार दो और फिर आप जा सकते हो। ठीक है भैया, मैंने इनको उतार दिया है तीनों को। ठीक है भैया। तो बच्चों, हम घर पर पहुंच चुके हैं हमारे ऑटो और मिनी टैंकर को बेचकर। तो ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।